बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। डोंडी से सड़क पर भरा पानी, सड़क मार्ग बंद होने से लोग परेशान हैं। मौके पर पुलिस बल तैनात किया गया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से सड़कों पर पानी भर आया। लगातार बारिश के चलते इस तरह के हालात कई इलाकों में देखने को मिले हैं। डोंडी का यह मामला है जहां पर सड़क पर पानी भर आया। सड़क मार्ग बंद होने से लोग काफी परेशान हैं। मौके पर पुलिस के जवान तैनात किए गए जिससे कि कोई पुल पुलियों को पार ना करे, जिससे कि उनकी जान की हिफाजत रहे। लक्ष्मीकांत जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। लक्ष्मीकांत, बताइए कब से बारिश हो रही है और कितने क्षेत्र में पानी भर चुका है अब तक? जी, बताना चाहूंगा सर, ये डोंडी ब्लॉक का मामला है। भानु प्रतापपुर से राजनांद गांव की तरफ जाने वाली सड़क, बालोद की तरफ जाने वाली सड़क और रायपुर की तरफ जुड़ने वाली सड़क पूरी तरह से बंद हो चुकी है। इस कुछ दिनों पूर्व यहाँ पर एक डायवर्सन बनाया गया था। पुल के ढहने से डायवर्सन का निर्माण किया गया था कच्चे के पास, जो आज पूरी तरह से जलमग्न हो गया है, जिसके चलते बालोद जिले के तरफ भी गाड़ियों को रोका जा रहा है और कांकेर जिले के तरफ भी कच्चे के पास गाड़ियों को रोका जा रहा है। पुलिस बल तैनात हो चुकी है। भारी मात्रा में पुलिस बल वहां पर पहुंचे हुए हैं, जो आने जाने वाली गाड़ियों को रोक रहे हैं, अनुरोध कर रहे हैं कि पूरा पुल में पानी भर गया है, जाना खतरनाक हो सकता है, इसलिए उनको बालोद की तरफ से आने वाली गाड़ियों को डोंडी के पास ही रोक दिया जा रहा है और भानु प्रतापपुर से आने वाली गाड़ियों को कच्चे के पास, पुलिस थाने के पास रोका जा रहा है। शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।